हेलो फ्रेंड्स। छोटी छोटी पढ़ाई की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। एसएससी के एग्ज़ाम में आपको मिसिंग नंबर से 2 से 3 क्वेश्चन दिखने को मिलते ही मिलते हैं। तो आप ऐसे क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्लियर करके रखिए ताकि अगर एग्ज़ाम में आपको इस तरह के क्वेश्चन दिखें तो आप 2 सेकेंड के अंदर सॉल्व कर लें। यहाँ पे वैल्यू दी गई है, आपको फाइंड करना है यहाँ पे क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा। जब भी आपके पास इस तरह का प्रॉब्लम आए तो आप ये देखिए कि ऊपर में भी 3 सर्कल है और नीचे में भी 3 सर्कल है। इसका मतलब ये ऊपर वाला सर्कल और नीचे वाले सर्कल दोनों में कोई ना कोई रिलेशन होगा। तो हम लोग फाइंड करके देखते हैं। 10 और 7, 15 और 2। 10 और 7 को आप ऐड करेंगे तो 17 आता है। 15 और 2 को भी ऐड करेंगे तो 17 आएगा। यहाँ पे 17 आया, यहाँ भी 17 आया, तो यहाँ पे भी 17 ही आना चाहिए। चलिए ऐड करके देखते हैं। 9, 6, 15। अगर क्वेश्चन मार्क के स्थान पे 2 आ जाए तो हम लोगों का आंसर 17 आ सकता है। 15 में आप 2 जोड़ दीजिए, आंसर आ गया 17। क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सा डिजिट आएगा? 2। ऑप्शन ए सही होगा। ठीक है, क्या करना था? ऐड करना था। ऐड करने के बाद हमें पता लगा ये 17 है, ये 17 है, तो यहाँ भी 17 ही होगा। क्यों? क्योंकि ऊपर 3 सर्कल है, नीचे भी 3 सर्कल है और ये दोनों आपस में रिलेशन रख रहा होगा। अगर इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इसे सॉल्व करके दिखाइए। उसी तरह से हम लोग सोचने की कोशिश करते हैं। 14 + 2 16, 18 + 6 24। यहाँ पे पैटर्न तो हमें नहीं मिला, तो चलिए सब्सट्रैक्ट करके देखते हैं। 14 में से 2 जाएगा 12, 18 में से 6 जाएगा 12। तो हमें पैटर्न मिला, यहाँ पे सब्सट्रैक्ट हो रहा है। तो यहाँ भी हम लोग सब्सट्रैक्ट करते हैं और सब्सट्रैक्ट करके कितना लाना है? 12। 32 में से 10 जाएगा 22। अब मुझे और कितना माइनस करना है कि ये 12 आ जाए? 10 माइनस करेंगे तो ये 12 दे देगा। क्वेश्चन मार्क के स्थान पे 10 आंसर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे 10। अब मुझे लगता है इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपको दे दिया जाए तो आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अगर आपने ये लर्न कर लिया है तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके आप बताइए कितना आंसर होगा, और आंसर आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें। मैं देखना चाहता हूँ कितने ऐसे बच्चे हैं जो इसे सॉल्व कर पा रहे हैं और कितने ऐसे बच्चों का कॉन्सेप्ट ये क्लियर हो चुका है। इस तरह के प्रॉब्लम आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे, किसी भी कोचिंग में नहीं बताया जाएगा। ऐसे प्रॉब्लम आपको सिर्फ इसी चैनल पे बताए जाते हैं, क्योंकि मैं इसे खुद डिज़ाइन करता हूँ सिर्फ आपके लिए, ताकि आपकी तैयारी अच्छे लेवल पे हो और आप एग्ज़ाम क्रैक कर सकें। तो अगर आप भी ऐसी चीज़ें देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड हो तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। अगर आपको इस वीडियो में कुछ न्यू देखने को मिला है, वीडियो पसंद आया है, तो आप लाइक करके मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हैं, कमेंट करके अप्रिशिएट कर सकते हैं, दोस्तों से शेयर कीजिए और अपना आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग।